मैं कालिंदी कुंज पे खड़ा हूँ। आम आदमी पार्टी का अरविंद केजरीवाल का इन लोगों का एक बयान आया है कि ये पानी गंदा हरियाणा से आ रहा है। मैं अभी कालिंदी कुंज से सोनिया विहार चल रहा हूँ। सोनिया विहार पे हम आपको साफ पानी दिखाएंगे। वजीराबाद बैराज के ठीक ऊपर जो ये अरविंद केजरीवाल को जोरदार तमाचा लगाएगा ये सत्य कि पानी दिल्ली में गंदा हुआ है, हरियाणा का दोष दे करके इस आरोप से आप बच नहीं सकते। हम सोनिया विहार में जो स्थिति है पानी का वो आपको दिखाते हैं।